औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हकीम अब्दुल रशीद कादरी दीन हिकमत से आपसे मुखातिब हूँ। आज का हमारा जो मौजू है वो खुशक खांसी है और गले की ख़राबी है। हमारे मुशाहदात में आया कि काफ़ी दुनिया जो है वो इस वक्त सांस की तकलीफ़ में मुब्तला है, खांसी की तकलीफ़ में मुब्तला है। तो हमें देखना इस बात को है कि आखिर क्या वजह है कि ये खुशक खांसी और गले के अमराज जो हैं ये क्यों बढ़ते जा रहे हैं। तो दोस्तों, सबसे पहली बात यह है कि हम जो अग़ज़िया इस्तेमाल करते हैं, जो ग़िज़ा हम खाते हैं, वो या तो खुशक होती है या गर्म होती है। हमने कभी दूध नहीं पिया, हमने कभी कोई घी वाली चीज़ नहीं इस्तेमाल की, हम फ्रूट भी अगर खाएं तो वो भी दुरुस्त नहीं इस्तेमाल करते। तो मैं आपको आज सबसे पहले इसका इलाज बताता हूँ कि ये जो इलाज है इसको किस अंदाज में किया जाए। तो मैं आपको एक दो अद्वियात जो बाज़ार से मिल जाती हैं, क्योंकि सब लोग जो हैं वो अद्वियात नहीं बना सकते, वो घर में सारे लोग इस्तेमाल तो कर सकते हैं अद्वियात, लेकिन ये बना नहीं सकते। तो मैं आपको दो मजूने बताता हूँ कि आप खमीरा गाउज़बान सादा ले लें, किसी भी कंपनी का, जो अच्छा कोई भी अच्छी कंपनी हो आप उसका ले लें। और दूसरा लौक सपस्तान, ये बात याद रखनी है, लौक सपस्तान ये आपने लेना है। 1 चमची खमीरा गाउज़बान, 1 चमची लौक सपस्तान सुबह दोपहर शाम आपने ग़िज़ा से पहले या ग़िज़ा के बाद आप ये इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद जो है मैं आपको एक बहुत ही प्यारा, बहुत ही मुफीद जो है वो एक कहवा बताता हूँ। वो इतना प्यारा है कि टीके से भी ज़्यादा वो काम करता है और टीके से पहले वो रिज़ल्ट देता है। वो कहवा जब आप पिएंगे तो 5 से 10 मिनट के अंदर अंदर आप जो हैं वो बहुत ज़्यादा रिलैक्सेशन महसूस करेंगे। तो उसके अज्जा ये हैं कि आपने तकरीबन 2 से 3 इंच के बराबर जो है वो मुलट्ठी लेनी है और 6-7 सब्ज़ इलाचियाँ लेनी है, आधी चमची ज़ीरा सफ़ेद लेना है, 1 इंच के बराबर अदरक लेना है। ये तमाम चीज़ें जो है इनको दादर कर लें, यानी थोड़ा थोड़ा कूट लें इनको और इनको एक बर्तन में रख लें। फिर 1 कप पानी उबालना है। पानी जब उबल जाए तो ये सारी चीज़ें उसमें डालकर ढकना दे दें और आग को बंद कर दें। 10 मिनट के बाद उस कहवे को पुन लें। फिर उस कहवे में आपने शरबत बनफशा डालना है, तकरीबन 1 चम्मच या इतना डालें जिससे मीठा हो जाए। तो वो आपने दिन में 3 से 4 मरतबा ये पीना है। इससे ये होगा कि आपका सांस जो है वो बिल्कुल साफ़ हो जाएगा, आपकी छाती साफ़ हो जाएगी, आपके गले की खराश जो है वो दुरुस्त हो जाएगी और आपकी खांसी फ़ौरन जो है वो आप उसमें बहुत ज़्यादा रिलीफ पाएंगे। आइए अब आपको मैं ग़िज़ा बताता हूँ कि आप कौन सी ग़िज़ा खाएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। आप ऐसा करें, कद्दू या टिंडे, तोरी, इनमें से कोई भी एक सब्ज़ी ले लें। ये वो सब्ज़ियां हैं जो जिस्म में रुतूबात को पैदा करती हैं, हमारी शरियानों को रिलैक्सेशन देती हैं और जो तंगी होती है उनको कुशादा कर देती हैं। तो आपने 1 किलो सब्ज़ी लेनी है। उसको आपने इस तरह बनाना है कि आपने देसी घी के 2 चम्मच, हल्दी, नमक, ज़ीरा सफ़ेद, हरा धनिया, खुशक धनिया और आपने उसमें अदरक डालना है, काली मिर्च डालनी है आपने। तो उस सब्ज़ी को इन मसालों में आपने भून लेना है। तो जब अच्छी तरह सब्ज़ी भून लें आप, तो इसके बाद आपने 1.5 से 2 किलो के करीब जो है वो पानी डाल देना उसमें। जब पानी को अच्छी तरह पका लें, सब्ज़ी अच्छी तरह से गल जाए, तो आपने फिर वो सब्ज़ी जो है वो दोपहर को इस्तेमाल करनी है, शोरबा भी इस्तेमाल करना है और शाम को भी वो सब्ज़ी जो है वो इस्तेमाल करनी है। सुबह का नाश्ता जो है
वो आप इस तरह से करें कि आधा पाव जो है वो गाजर का मुरब्बा आप इस्तेमाल करें। 15 से 20 अदद बादाम जो है वो रात को पानी में भिगो दें। सुबह उठकर एक एक बादाम जो है वो छील कर खाना है, अच्छी तरह चबा कर खाना है, फिर एक गिलास दूध पी लेना है। ये आपका सुबह का नाश्ता है। दिन में 3 से 4-5 मरतबा जो है वो कहवे को आपने इस्तेमाल करना है। आपने वो अद्वियात जो मैंने आपको बताई वो आपने इस्तेमाल करनी है, ये ग़िज़ा आपने इस्तेमाल करनी है, और आप देखेंगे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको पहले दिन ही शिफा अता करेगा। आपको पहले दिन ही जो है वो रिलीफ मिल जाएगा। ये इतनी प्यारी चीज़ है, जो इस्तेमाल करेगा वो इससे बहुत ज़्यादा मुस्तफ़ीद होगा। अगर आपको मेरे इस बताए हुए नुस्ख़ाजात पे, अग़ज़िया पे, अद्विया पे आपको फ़ायदा हासिल हो, आपको अच्छा लगे, तो फिर मेरे चैनल को ज़रूर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने कमेंट्स दें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। अल्लाह मेरा और आपका हामी व नासिर हो। अल्लाह आपको खुश रखे। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।